चिल्ड्रन, हाउ आर यू? कैसे हैं आप? ठीक है सभी। बेटा आज आपको इंग्लिश में क्या कराएंगे हम? वॉवेल्स चल रहे ना आपके। वॉवेल्स आपको बताई थी मैम ने कितने होते हैं? 5। AEIOU बताई थी ना। तो उसमें आज आपकी साउंड ऑफ ए को आपको समझाएंगे साउंड ऑफ ए क्या होता है। ठीक है, देखिए चिल्ड्रंस, ये आपकी बुक, ठीक है। इसमें आपको साउंड ऑफ ए निकालना है पेज नंबर 11 पे। कितनी पे? पेज नंबर 11। इसमें आप डालेंगे CW, टुडे डेट 27/7/20, ठीक है। इसमें साउंड ऑफ ए में बेटा देखिए ये क्या है? मैन, MAN, मैन। तो ये साउंड किसकी आ रही है? ए की। FAN, फैन। क्या है ये? ए आ रही है ना इसमें, वॉवेल्स है ना ए, ठीक है। VAN, वैन। BAG, बैग। सभी देखिए बुक में मेरे साथ। CAT, कैट। कैट मीन्स क्या होती है? बिल्ली। LED, लैड। HAT, हैट। और RAT, रैट, ठीक है। ये जितनी स्पेलिंग है कि सब ए वाली है, साउंड ऑफ ए की, ठीक है बेटा। अब इसमें आपको मैं बुक में समझाऊँ, नोटबुक में, कि देखिए इसमें बेटा क्या है? साउंड ऑफ ए। ये मैंने आपको ऐसे ही क्या दिए? स्पेलिंग, ठीक है। इसको फिल इन द ब्लैंक्स भी बोल सकते हो आप, है ना। क्या बोल सकते हैं? फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है। इसमें क्या है? M। यहाँ पे क्या आएगी? ए। क्या आएगा बेटा? AN, MAN, मैन। फिर है आपका F, अंडरलाइन है, एंड। अब आप बताइए क्या आएगी? ए आएगा ना, क्योंकि साउंड ऑफ ए चल रही है। FAN, फैन। VAN, वैन। वैन मीन्स क्या होती है? गाड़ी। इससे क्या होगा? आप इन सभी में मैंने आपको 3 बता दिए। यहाँ तक नीचे तक आपको क्या करना है? सब में क्या लगानी है? ए, ठीक है। ए लगाएंगे आप सब में तो क्या बन जाएंगी? आपकी स्पेलिंग बन जाएंगी, ठीक है। इन स्पेलिंग के बनने के बाद में आप इनको क्या करोगे? पहले लिखोगे, लिखने के बाद क्या करोगे? लर्न करोगे स्पेलिंग, ठीक है। क्या करोगे? लर्न करोगे, ठीक है बेटा। ये आपको क्या करने? लिखने और लर्न करने। देखिए आपका राइट एंड लर्न, लिखो और याद करो, ठीक है। मैं इसकी आपको फ़ोटो क्लिक करके सेंड कर दूँगी, ठीक है। अब आपका होमवर्क नेक्स्ट वीडियो में सेंड करूँगी।